आज हम लोग रात के अंधेरी पड़ी तालाब से कितने सारे मछली पकड़ लिया था वही मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। जब हमें मार्केट में मछली सेल करना होता है तब ऐसे रात के अंधेरी पड़ी आना पड़ता है। मछली पकड़ते पकड़ते ही सुबह हो जाता है। अभी के टाइम पर पानी बहुत ही होने के लिए ज्यादा मछली हमें मिला ही नहीं। जो भी सारा मछली हमें मिला था उनमें से हम मछली पकड़ रहा था। जो मछली बहुत ही आसानी से मिल जाता है वो है सिल्वर क्रैब मछली, इसलिए ही वो मछली ज्यादा मिला था। और भी था बहुत तरह का मछली, लेकिन हमें बाटा मछली आज मिला ही नहीं, जो की तालाब में सबसे ज्यादा है बाटा मछली, इसलिए हमें इस तरह का मछली ही पकड़ना पड़ा था। पकड़ने के बाद हम चारों में से मैं कितना मछली पकड़ लिया था और तो आप लोग देख ही सकते हो।